अस्सलाम वालेकुम गाइस। आज हमारा जो है कोलोराडो में डे एंड हो गया और हमने अपने जो फ्रेंड्स थे उनको गुड बाय किया है और अब यहाँ से हम निकले हैं। अभी हमें निकले हुए तकरीबन 10 मिनट हुए और अब हमारा जो मज़ीद ट्रैवल रहता है बेले व्यू तक 20 आवर्स का रहता है, जो टोटल ट्रैवल टाइम बनता है वर्जीनिया से 42 आवर्स का। तो हम आज स्टे करेंगे शायद साल्ट लेक सिटी, यूटा। फिर उसके बाद कल देखेंगे कि हम आगे कितना ट्रैवल कर सकते हैं। तो मे भी हम 2 नाइट्स मोर यहाँ पर स्टे करें रास्ते में और फिर आगे चलेंगे। वाइल्ड स्टॉर्म है जी बहुत ज़्यादा। उस तरफ देखिए बहुत ही प्यारा व्यू आ रहा है और हम लिंकन मॉन्यूमेंट तो गाइस अभी हम गुजर रहे हैं वायमिंग से और ये है तकरीबन 6700 फीट अबव सी लेवल और ये बहुत ही ज़्यादा एलिवेशन है और हमें फील हो रहा है कि यहाँ पे हमें थोड़ा सा ब्रीथिंग का इशू हो रहा है और हाइट की वजह से कान भी बंद हो रहे हैं बार बार। और आप ये देख सकते हैं, आप बिल्कुल ही बहुत ज़्यादा हम ऊंचाई पे इस टाइम पे और उस तरफ काफ़ी प्यारे प्यारे मुझे पहाड़ नज़र आ रहे हैं विद स्नो कवर्ड। और ये शायद मैं जूम करूँ तो आप देख सकें, लेकिन अगर आगे आएगा तो फिर वो भी दिखा देंगे। बेसिकली जो जिस स्टेट से हम गुजर रहे हैं ये वायमिंग स्टेट है और सारी ड्राइव अब तक हमने तकरीबन हम कोलोराडो से निकलने के बाद जैसे ही वायमिंग में इंटर हुए ऐसी ड्राइव है, बिल्कुल प्लेन एरिया है और बहुत लगता है बहुत अच्छी वीडियो बन रही है इस जिसमें मैंने बहुत मेहनत की हुई है इस वीडियो पे। देख लेना। ठीक है जनाब, ठीक है। तो स्ट्रॉम है और इस वजह से हम बहुत स्लो जा रहे हैं आगे। बहुत ज़्यादा स्नो स्ट्रॉम है आज यहाँ पर और हम जी जा रहे हैं साल्ट लेक सिटी की तरफ, यहाँ से 70 किलोमीटर के माइल्स के डिस्टेंस पे और बहुत ही प्रॉब्लम हो रही है ड्राइव करने में। बस जो है 11 घंटे के ड्राइव करने के बाद रात के 11 बजे ट्विंस फॉल इडाहो पहुँच चुके हैं। यहाँ पे हमने स्लीप इन में अपना रूम बुक कराया हुआ है क्योंकि रात बहुत हो गई है। तो आज हम यहीं पे रेस्ट करेंगे और कल सुबह जो है हम यहाँ से निकलेंगे। तो आज हम यहीं पे स्टे कर रहे हैं। रास्ते में बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी हो रही थी, स्नो स्टॉर्म्स और बहुत ज़्यादा बारिश भी हुई है और उन सब के बावजूद हम चलते रहे और बड़ी मुश्किल से हम यहाँ पहुँचे आज। अल्लाह का लाख लाख शुक्र है। और अभी हम जा रहे हैं होटल में और हम अभी जाकर सोएंगे और सुबह यहाँ से निकलेंगे। हम यहाँ से अंदर इंटर हो रहे हैं और यहाँ पे चेक इन कराएंगे। देखते हैं कि जी चेक इन पे कोई है या नहीं। या इट्स सैयद अली। या में इंटर हो चुके हैं। ये हमारा रूम है, यहाँ पे एक LED लगी हुई है, यहाँ पे बेड है और यहाँ पे जी आपका टॉयलेट। आप भी टॉयलेट देख सकते हैं, यहाँ पे बाथिंग एरिया बना हुआ है
और बाकी सारी चीज़ें वही हैं। हमारे रूम से बाहर का व्यू है, यहाँ पे बर्फ़ पड़ी आप देख सकते हैं, बहुत ज़्यादा बर्फ़बारी हुई है। और तो गाइस अभी जो है सुबह हो गई है और आप देख सकते हैं बर्फ़ पड़ी हुई थी, रात को काफ़ी बर्फ़ पड़ी है। जहाँ से हम आए वहाँ तो बहुत ज़्यादा ही बर्फ़ पड़ी है और रात को स्नो स्टॉर्म भी था वहाँ पे। और अब हम वहाँ से निकल आ चुके हैं, यहाँ से होटल से भी निकलने लगे हैं। अब हमारा मज़ीद जो सफ़र रहता है वो तकरीबन 9.5 घंटे का रहता है यहाँ से, और हम इंशाल्लाह 8:30 तक शाम के रात के 8:30 बजे तक हम होंगे बेले व्यू। तो अब यहाँ से निकलने लगे हैं। अभी जो है हम फ्यूल कराने लगे हैं यहाँ से, और फ्यूल होते हैं फिर यहाँ से निकलेंगे हम। तो गाइस अभी हम है जी बॉयसी एडाहो, और यहाँ पे खाना खाने के लिए उतरे हैं। तकरीबन 2 घंटे की ड्राइव हमने कर ली थी ट्विंस फॉल्स से, और अब यहाँ पे अफ़गानी रेस्टोरेंट हमें मिला है जहाँ पे हम सोच रहे हैं कबाब हाउस के नाम से है, हलाल फूड। तो यहाँ पे काबुली पुलाव वगैरह कुछ खाएं और फिर यहाँ से आगे निकले। तो ये रेस्टोरेंट है अभी जहाँ पे हम आए हुए खाना वगैरह खाने के लिए, और हमने अपनी सिटिंग जो है यहाँ पे अफ़गानी स्टाइल में कराई है, और यहाँ हम बैठेंगे अब खाना खाने के लिए। दस्तरखान हमारा बिछ चुका है और अब खाना आने लगा है। In the restaurant? No. Oh, YouTube channel. Yeah. Hey, barakatullah. Hey, go. थैंक यू Thank you. अच्छा जाया करो ना आप खाना। तो गाइस अभी तब तो बहुत ठंड के बाद तो उन्होंने बुलाया ही नहीं मुझे, उसके बाद तो उनकी मैट्रेस जो थी ना दोनों कमरों की, वही ना वहाँ पे तो वो कह रहा था कि मैं और वही 3 घंटे होगा उसी में ना। तो यहाँ पे कोई फैक्ट्री बनी हुई है, आई थिंक सो। और बारिश तेज़ हो गई और धुंध भी बहुत ज़्यादा होता जा रहा है। बिल्कुल विजिबिलिटी लो हो चुकी है अब यहाँ पर। गाइस बहुत ही कोई गंदे रास्ते से भी हम गुजर रहे हैं, और आप देख सकते हैं बिल्कुल अंधेरा ही है और काफ़ी रात हो रही है। बहुत ज़्यादा धुंध है जिसकी वजह से हमें सामने वाली गाड़ी भी सही से नजर नहीं आ रही, आप देख सकते हैं। तो गाइस फाइनली जो है हम 43 आवर्स की ड्राइव करने के बाद बेले व्यू वाशिंगटन स्टेट पहुंच चुके हैं, और हमने जो टोटल डिस्टेंस कवर किया है वो तकरीबन 4400 किलोमीटर्स और 2700 माइल्स बनते हैं। और इंशाल्लाह आपको बेलेवी का भी सारा विज़िट कराएंगे, सियाटल का भी सारा, क्योंकि सियाटल और बेलेवी
एक तरह से ट्विन सिटीज हैं साथ साथ ये। और अभी हम अपने अपार्टमेंट की तरफ जा रहे हैं और आज का व्लॉग मैं यहीं पे एंड करता हूँ और आपको अपार्टमेंट टूर और सिटी के बारे में और सिटी के जो डिफरेंट वीडियोस है व्लॉग्स हैं वो मैं आपको अपने नेक्स्ट व्लॉग्स में दिखाऊंगा। तो देखते रहिए मेरा चैनल। थैंक यू फॉर वॉचिंग दिस वीडियो एंड गुड नाइट।